दिमाग एक नंबर का हरामखोर आइटम है। ये उतना ही काम करता है जितना आप इससे पूछिए कि मैं 20,000 रुपए महीना कैसे कमा सकता हूं, ये आपको बताए। आप इससे पूछिए कि 50,000 महीना कैसे कमाऊं, ये आपको बताता है। आप इससे पूछिए 1 लाख रुपए कैसे कमाऊं, आप इससे पूछिए 2 लाख कैसे कमाऊं, ये आपको बताता है। ये बताएगा साला उतना ही जितना तुम इससे तो बड़ा क्यों नहीं पूछते यार। मैं तो ये पूछ रहा हूं तुमसे, मैं सिर्फ इतना भर पूछ रहा हूं कि इससे बड़ा क्यों नहीं पूछते।